तो मशरूम मुझे पर्सनली ज़्यादा पसंद नहीं है, लेकिन ये वाली मटर मशरूम की सब्ज़ी ट्राई करने के बाद ये मेरी भी फ़ेवरेट हो गई है। तो चलो आ जाओ, आज बनाते हैं मटर मशरूम। तो सबसे पहले मैंने मशरूम्स को बारीक काट लिया था और इन्हें गर्म पानी में 5 से 10 मिनट के लिए अलग रख देंगे। दूसरी तरफ मैंने मटर उबलने रख दिए हैं। एक पैन में सरसों का तेल लिया है, उसमें मैंने अदरक, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च डाल लिए हैं। 2 से 3 मिनट पकाए हैं और उसमें टमाटर डाल लिए हैं। फिर से मैंने इन्हें 5 से 10 मिनट पकाया है। दूसरी तरफ मैंने एक बाउल में मसाले प्रेप करना शुरू कर दिया है। एक बाउल में